दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है तार पर बैठी चिड़िया को कभी करंट क्यों नहीं लगता? तो आइए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। दोस्तों, करंट दो तारों से आता है जिसमें एक फेज वायर और दूसरी न्यूट्रल वायर होती है। जब फेज वायर और न्यूट्रल वायर कहीं पर भी टच होती है तब करंट फ्लो होता है, जिसे सर्किट पूरा होना कहते हैं। दोस्तों, पक्षी हमेशा एक ही तार पर बैठता है जिससे सर्किट पूरा नहीं होता, लेकिन गलती से भी पक्षी अगर दूसरे तार पर टच हो जाए तो सर्किट पूरा हो जाता है और उसमें से करंट फ्लो होने लगता है, जिसके कारण से चिड़िया मर जाती है।